ट्राई करने जा रहे हैं यहाँ पर आज मम्मी के हाथ की बिरयानी, जो कि जिसका मैं दूंगा फूड रिव्यू। कोशिश करूँगा देने की, बट लेट्स ट्राई इट। और सबसे मज़ा आने वाला है बिकॉज़ ये बिरयानी ऐसी है कि जो मम्मी हमेशा दम पे बनाती है। तो दम बिरयानी है, मिक्स है, हैदराबादी एंड मुरादाबादी, जो भी कहो, बट मम्मी के हाथ की बिरयानी बेस्ट होती है, जैसा हम सब जानते हैं। सो लेट्स गो। सो इस बिरयानी में बहुत टेस्टी लग रहा है, देखने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है ये बिरयानी, मैं बता नहीं सकता। सो लेट्स सी। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल गो विद द ओह ये बहुत गर्म है, मेरा हाथ जल गया, मेरा हाथ जल गया, बहुत गर्म है। ठीक है, सो यू कैन सी कि यहाँ पे पीसेस बिल्कुल अलग निकल रहे हैं और जूसी तो ये है ही। सबसे अच्छा लग रहा है मुझे इसका, सबसे अच्छा लगता है कि सबसे अच्छा पार्ट कि यहाँ पर पीसेस अलग अलग हैं, जिसको आप खाने में मज़ा आएगा। तो ये पीस उसी की ये टुकड़े कितने सब गोश्त के पीस जो हैं बहुत अच्छे से निकल रहे हैं। सो ये बहुत अच्छा है और ये मुझे बहुत हमेशा अमेजिंग लगता है। सो लेट्स ट्राई। सो अमेजिंग, सो अमेजिंग, डिलीशियस। लेट्स गो विद द चावल। लेट मी शो यू द राइस। फैंसी के चावल बिल्कुल खड़े खड़े हैं, बिल्कुल मज़ा आ रहा है। और इनमें बिल्कुल अलग बने, कोई भी चावल एक दूसरे से चिपक नहीं रहा है, बिल्कुल अलग अलग है, बहुत ही अलग चावल है, बिल्कुल अलग। सो लेट्स ट्राई विद द चावल विद द राइस। अब मेरे लिप्स नहीं सकते हैं, सॉरी ज़रा मत ना। बहुत जूसी है। इसमें यह है कि ऑयल जो है पता नहीं चल रहा है। बिरयानी में एक्चुअली बहुत ज़्यादा कैलोरी होती है, वो बहुत टेस्टी है। अमेजिंग। चार बिल्कुल अलग अलग आ रहे हैं, बहुत टेस्टी लग रहा है और तो मुँह में जाते ही घुल जा रहे हैं, जूसी। अब जो भी अच्छा वर्ड चूज़ करिए खाने को रिव्यू देने के लिए, बिरयानी बेस्ट है। तो हम जाएंगे हम लेंगे गोश्त का पीस। बहुत गर्म है, इसको ध्यान रखना। यस, तो हम इसका बनाते हैं। तो इसको ऊपर रखता हूँ। सो एक गोश्त के पीस के साथ और बिरयानी। लेट्स गो फॉर इट। तो हम फिर से नेक्स्ट पीस के लिए जाएंगे। लेट्स गो फॉर इट। बहुत टेस्टी है। मसाले बहुत ज़्यादा हाई नहीं है इसमें, नॉर्मल मसाले हैं। गोश्त अलग है, चावल के साथ आ रहा है। जब दम पे रखा गया ऐसे तो गोश्त के मसाले जो उनका खुशबू चावल में मिक्स हो गया, तो बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा। हम जाएंगे इस बार प्याज के साथ, प्याज और बिरयानी और गोश्त। लेट्स पुट इन दिस टुगेदर। हम लेंगे सबको एक साथ। बिरयानी को बनाने के लिए लगती है बहुत ही मेहनत, बहुत ज़्यादा। सो हम अब देखेंगे कि क्या क्या मसाले, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ हुए हैं जिसने इस बिरयानी को बनाया है बेस्ट। आइए देखते हैं। चावल को उबाला गया है, ना कि कुकर में, सीधा पतीले में पानी के साथ और सारे मसालों के साथ एक साथ। और ये रहा उसका रिज़ल्ट, खिल गया है ये फ्लावर की तरह। सारे बेसिक मसालों को मिक्स कर दिया गया है एक साथ। और ये रहे कुछ और मसाले, लाल मिर्च पाउडर, लहसुन, अदरक। सर में होने के बाद ये ऐसा दिखेगा। सारे मसालों को एक साथ पतीले में फ्राई किया गया। गोश्त को कुकर में उबाल कर उसके सारे फैट को अलग किया गया है। सारे मसालों के साथ गोश्त को इसमें ऐड किया गया है, जिसमें दही को एक्स्ट्रा डाला गया है। फिर इसको मिक्स किया गया है अच्छे से भूनने तक। भुने हुए गोश्त में ही ऊपर से चावल डाल दिया गया है। अब यहाँ पर प्याज डाला जा रहा है, जिसको बंद किया जाएगा। इसको एयर सील किया जा रहा है यहाँ पे। अब इसको बंद किया जाएगा और रखा जाएगा दम पे। उसके बाद आएगा निखर के हमारी बिरयानी। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। थैंक यू सो मच फॉर द वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स। दिस इज़ माई फर्स्ट वीडियो विद मेरी मम्मी की बिरयानी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।